ने खोले हैं 150 UZ4 जो गाड़ी आई है बंद पड़ी टोटली। इंजन में गाड़ी में काम था, ऑयल वगैरह निकला इतना 100 ग्राम भी ऑयल नहीं है। तो बंद पूरी गाड़ी खोले जाएंगे। उसकी क्या है, क्या क्या सामान ख़राब है, रॉकर वगैरह हैं सब ख़राब हैं, कैम साफ्ट वगैरह कट गई है पूरी, इंसान आ गए कैम्प वगैरह में। आपको दिखाते हैं क्लियर से रहा, ये पूरी कट चुकी हैगी। और फिर अपन डालेंगे न्यू ब्लॉक और सीजर गियर और अपना गियर की साफ्ट वगैरह, तो अपनी कराएंगे, इसकी रिपेयरिंग होगी, कराएंगे अपने। खोल दी इसकी पल्ला भी खोला हुआ इंजन का पूरा। ठीक है दोस्तों, आप लोग नए हो वीडियो पर सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि हम जो कुछ भी अपडेट करें आप लोग को सीख सकें। आपके पास भी पल्सर होगी तो आपको कुछ टिप्स मिलेगी, पार्ट्स कितने क्या आते हैं सब मिलेगी, आपको अपडेट सब मिलेगी वीडियो के जरिए। आप लोग जो भी नए हों सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि हमारा आने वाला वीडियो आपको मिल सके।